યુનિવર્સિટી ગ્રાફિક ઇન્ટિરિયર પ્રોડક્ટ અને ફેશનમાં ચાર વર્ષનો પ્રોગ્રામ ઓફર કરશે જેનો ઉદ્દેશ્ય શિક્ષણમાં સર્વે સમાવેશ કરતાને પ્રોત્સાહન આપતી સંસ્કૃતિનું નિર્માણ કરવાનું છે જરોદ હાલોલ હાઇવે ઉપર એક વિશાળ કેમ્પસ સાથે શાનદાર શિલ્પો અને સ્થાનોની સુશોભિત બરોડા યુનિવર્સિટીની સ્કૂલ ઓફ ડિઝાઇન વડોદરામાં ડિઝાઇન શિક્ષણમાં નવી પહેલ કરશે અનુભવી વિદ્વાનોની આગેવાની હેઠળ અને ક્રોસ ડિસિપ્લિનરી અભિગમ અપનાવીને ડિઝાઇન સ્કૂલ નવીનતા અને ટકાઉ પણ આ માટે કટિબદ્ધ છે જે ઇકો ફ્રેન્ડલી સામગ્રી અને વસ્તુના ઊંડા મૂળના સિદ્ધાંતો સાથે નવીનતમ ટેક વલણોનું મિશ્રણ કરશે जो तो, ना ना, आप बेचलर ऑफ डिजाइनिंग की डिजाइनिंगनी करिए तो स्टूड्स जैसे बड़ा गुजरात में एलों की पास एटली बड़ी ऑपोर्च्युनिटीज नहीं कि लोग जगह पर कोर्स कर सके जेमा ने सस्टेनेबिलिटी एंड इनोवेशन ईनोवेशन काम थी सके अपने स्कूल ऑफ डिजाइन जी है आईटी मसलर्स बड़ा यूनिवर्सिटी में आप इंट्रोड्यूस कर मिशन ये कि आप स्टूडेंट्स ने सस्टेनेबिलिटी एंड इनोवेशन विषय आप शीखवाड़ी सकी कोर्सेस से आप चार वर्ष कोर्स है बेचलर ऑफ डिजाइनिंग એમાં આપડે ચાર સ્પેશિયલાઇઝેશન છે એક છે પ્રોડક્ટ ડિઝાઇન આપલું છે ફેશન ડિઝાઇન આપલું છે ઇન્ટિરિયર ડિઝાઇનિંગ ઓકે એની ઉપર આપણે આ કોર્સીસ કરવાનું છે 4 વર્ષના અને આપણે ઘણું બધું એમાં જે સ્પેશિયલાઇઝેશન છે આપણી પાસે એવું ઇકોસિસ્ટમ આપણે ડેવલપ કર્યું છે જેમાં આ લોકો સસ્ટેનેબલ ડિઝાઇન ની ઉપર કામ કરી શકે અને ઇનોવેશન ની ઉપર કામ કરી શકે બેઝિકલી રો ટુ રનવે हमने એટલે કોલેબ किया है કોલેબોરેશન किया है क्योंकि वो એક પ્લેટફોર્મ દેગા હમ લોકો हमारी कोशिश ये है कि जो उभरते हुए डिज़ाइनर्स हैं बड़ोडा में उनको एक प्लेटफॉर्म मिले सो so, उस तरीके से हम लोगों ने सोचा था कि ये ब्रॉ टू रन वे हम शुरू करें एंड इवेंचुअली कोशिश ये रहेगी कि ये एक बहुत अच्छा एनुअल इवेंट हो जाए जहाँ पे हर साल हर साल नए नए डिज़ाइनर्स जो उभरते हुए डिज़ाइनर्स हैं उनको एक प्लेटफॉर्म मिले उनको लोग जाने उन्हें पहचाने क्योंकि बहुत सारे डिजाइनर्स ऐसे हैं जो छोटे छोटे पॉकेट्स में काम करते हैं तो उन्हें भी मौका मिले साथ साथ में धीरे धीरे जैसे जैसे हमारे बच्चे भी आते जाएंगे उनको भी एक बहुत अच्छा प्लेटफॉर्म मिले अपना टैलेंट दिखाने का मेन पर्पस क्या है मेन पर्पस यही है कि बच्चों के बारे में मतलब डिजाइनर्स के बारे में लोग जाने आज मैं आपको बोलूँगी एक डिज़ाइनर का नाम बोलेंगे मैं तो नहीं जानती उनको बिकॉज उन्होंने कभी अपने आप को उस तरीके से दिखाया ही नहीं है तो हमारी कोशिश ये है कि जो नया टैलेंट है जो अलग सा एक टैलेंट है उसको दिखाने की कोशिश कल हमारे साथ आ, एक इनारी करके एक डिज़ाइनर्स हैं उसके अलावा सोनल काबरा हैं जिनका ऑटम करके एक बहुत अच्छा सा स्टोर है वो आ रही हैं उन, उन्होंने कोलैबोरेट किया है प्लस हमारा भी एक कलेक्शन होगा जो कि पूरा इको फ्रेंडली काइंड ऑफ कलेक्शन है तो वो बेसिकली चार सीक्वेंसेस दी हैं कलर में बैचलर ऑफ़ डिज़ाइन चार साल का कोर्स है पहला साल जो है फाउंडेशन प्रोग्राम है जिसमें हमारे पास सब्जेक्ट्स हैं जिसमें बच्चे आर्ट और आर्ट हिस्ट्री के बारे में जानेंगे कल्चर के बारे में जानेंगे डिज़ाइन के बारे में सीखेंगे डिजाइन थिंकिंग क्रिटिकल थिंकिंग प्रॉब्लम सॉल्विंग ये सारी चीज़ों के बारे में जानेंगे और फर्स्ट ईयर जो उन्होंने पढ़ा है जो बेसिक्स पढ़ा उसको वो सेकेंड ईयर में जाके उसको एनालाइज़ करेंगे कि हमने जो पढ़ा है उसको किस तरीके से हम उसको यूज़ कर सकते हैं थर्ड ईयर में वो उसको अप्लाई करना सीखेंगे और फोर्थ ईयर में कॉन्टेक्चुअल कि ये जो तीन साल में सीखा उसको किस तरीके से अप्लाई करके एक फाइनल फाइनल जो एक उनका डेजिटेशन होता है उसको किस तरीके से वो लोग कलमिनेट कर सकते हैं उसको सारे स्ट्रीम के बच्चे इट्स ओपन फॉर आर्ट्स कॉमर्स एंड साइंस ऑल स्ट्रीम्स हाँ जी A अभी इस साल हमने नहीं रखा बिकॉज इट्स द फर्स्ट ईयर ऑफ लॉन्च इसलिए हमने नहीं रखा है इट्स ओनली इंटरव्यू बेस्ड